अस्सलाम वालेकुम और वेलकम बैक टू अ न्यू डे। हाय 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 टू अ न्यू डे एंड टू अ न्यू मॉर्निंग। तो आज है मंडे और मंडे है तो काम पे भी जाएंगे। काम वाम इतना ख़ास है नहीं क्योंकि गवर्नमेंट टैक्सेस इतने बड़े हुए हैं कि काम बिल्कुल आउट क्लास वो हुआ है, लेकिन फिर भी ऐसे ही जाना पड़ता है, प्रेजेंट लगाना पड़ता है। तो अभी उठाऊँ, नाश्ता वगैरह कर लिया है, तो अभी रेडी होते हैं और फिर निकलते हैं। ओके। तो फाइनली तैयार हो चुका हूँ और ये फिट है आज मेरा कमीज शलवार विद चपली और बाल और कुछ परफ्यूम, और दिन स्टार्ट हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। और घर के सामने ये मेरे बाप की पार्किंग है सारी अल्हम्दुलिल्लाह से। और बस अभी लेकिन इस पार्किंग से मुझे छोड़ते नहीं है ना, क्योंकि अभी ठेके पे भी हुए ना, लोग जानते नहीं हैं मुझे, बस इसलिए इधर से नहीं जाता मैं, इसलिए मैं बड़े रूट से जाता हूँ। तो अभी जाता हूँ ऑफिस और फिर इंशाल्लाह बताता हूँ आपको। ओके, ये बाइक है मेरी विद रुमाल और ये चपड़ी। चलो बाद में मिलते हैं भाई। तो ऑफिस से भी छुट्टी हो चुकी है और तो 3-4 बजे का टाइम है, लेकिन बाइक फिर पंचर हो गई यार। अब अभी तो बस ट्यूब ने डस्ट कर ली है फुल, गर्मी बहुत है ना तो इतनी बड़ास हो, बस ट्यूब भी कमज़ोर हो गई थी। तो बस अभी लेके जाते हैं इसका टायर वगैरह भी, देखते हैं अगर कमज़ोर है तो बस चेंज करा लेंगे और ट्यूब तो नहीं डलवानी ही पड़ेगी। तो ओके, फिर इसका ट्यूब का मसला हल करते हैं, फिर बात करते हैं। ओके। तो यार फिर से अभी बाइक को ले आए हैं और काम हो रहा है इसका। ये पंचर दूसरा दिन हो गया हमारा, चल रहा है पंचर खेल रहे हैं। आज इसका बस इलाज करते हैं, टायर भी चेंज करते हैं और ट्यूब भी चेंज करते हैं। ट्यूब तो चलो नहीं डलवा लेंगे, टायर सेकंड हैंड मिला है, सेकंड हैंड टायर डलवाएंगे। कार में शहर में बैठा हूँ, ऑफिस से अभी आया हूँ। ये जीटी रोड है और ये मैं हूँ और ये मेरी गाड़ी है, बस यही चल रहा है। काम हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह से, और अल्लाह की कुदरत, मौसम इतना ज़बरदस्त हो गया है, बादल आ गए हैं डायरेक्ट और ठंडी ठंडी हवाएं, बारिशें हुई हैं किधर से, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और बादल फुल आ गए हैं। उस तरफ कुछ नहीं है और इस तरफ सारे काले बादल हैं, ये काले बादल हैं सारे, उस तरफ कुछ भी नहीं है और इस तरफ सारे काले बादल। तो अल्लाह खैर करे, बस अल्लाह खैर की बारिश करे। और बड़े मज़े की हवा चल रही है माशाल्लाह से, ये थोड़ी देर में 15-20 मिनट में इतनी ज़बरदस्त हवा चली है। वापस काम से भी घर पे आ गई, बाइक भी ठीक हो गई है और मौसम, बारिश हुई है थोड़ी, एक 5 मिनट सही मज़े की बारिश हुई है, लेकिन ये देखें फिर धूप निकल आई भाई, धूप निकल आई है, धूप निकल आई है, धूप निकल आई, नज़र नहीं आ रही लेकिन धूप निकल आई है। लेकिन वो हवा अच्छी हो गई है, थोड़ी ठंडी ठंडी हवा हो गई है। रोड थोड़ा गीला हो गया था ना, ज़मीन गीली हो गई थी तो खैर वापस सूख गई है, लेकिन मौसम, ये हवा जो है, हवा बदल गई है थोड़ी, तो ये अच्छा हो गया। गर्मी बहुत हो रही थी यार, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी। मैं भी थोड़ा थका हुआ हूँ, तो ऐसे ही थोड़ी कमर सीधी करते हैं और फिर इंशाल्लाह रात को देखते हैं कर किधर गए खाना वगैरह खाने, तो फिर आपको बताते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़। और ये ब्रो शॉर्मा खिलते हुए क्या हिसाब है ब्रो का पाँव दुखा था कुछ दिन पहले, इसने एक्सीडेंट किया था बाइक पे, तो पाँव इसका ज़ख्मी, आज नहा रहा था फिर ज़ख्मी हो गया, ज़ख़म उतर गया, तो काफ़ी तकलीफ़ में था। मुझे कहता है भाई शौरमा खिला। तो कैसे लग रहा है आपको? मसरूफ़ है खींचने, बड़ी नाजुक, तो खींचो खींचो।